जब एक अपना बेटा अपनी माँ को फ़ोन नहीं करता था ना, ये मॉम की क्या फीलिंग होती है वो बताएं। बोलती कि सफोकेशन फील होता है एक मॉम को। पूरा दिन उसको कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होती अपने बेटे से या किसी से, बस वो चाहती है कि 2 मिनट बस मेरे साथ मेरा बेटा बैठे, या अगर वो बाहर गाँव है तो बस 2 मिनट फ़ोन करके बात करे कि क्या किया पूरे दिन। वो अगर फ़ोन नहीं करते ना तो उसको खाने का मन नहीं करता, उसको लगता है कि उसके लिए आप पूरी दुनिया हो। और जब उसकी दुनिया उसको फ़ोन नहीं करती ना, बोलती मैं क्या कर रही हूँ इधर, उसको वो फीलिंग होती है सफोकेशन। जब एक अपना बेटा अपनी माँ को फ़ोन नहीं करता था ना,